अस्सलाम वालेकुम। FS इन्फो से फैसल शाहीन। आज हम बात करने वाले हैं परटॉसिस मतलब कि काली खांसी। काली खांसी भी जरासीम के असरअंदाज होने से होती है। ज़्यादातर ये बीमारी बैक्टीरिया बॉर्डीटेला परटॉसिस की वजह से फैलती है, लेकिन जरासीम स्ट्रिप्टोकोकस और एच इन्फ्लुएंजा से भी होती है। ये खांसी खुश्क होती है और अपने मखसूस अंदाज और दौरों की शक्ल में उठती है। काली खांसी में खांसते वक्त सांस अंदर खींचते वक्त सीटी जैसी आवाज़ आती है, इसलिए इसको हुपिंग कफ भी कहा जाता है। दिन में 10-15 दौरे उठते हैं। काली खांसी 90% 5 साल से कम उम्र बच्चों को होती है। पहले ज़ुकाम लगता है, इसके बाद ब्रोंकाइटिस हो जाता है और साथ बुखार भी हो जाता है। ये हालत 7 दिन तक रहती है। इसके बाद तकरीबन 6 हफ्ते तक खांसी मखसूस अंदाज और आवाज़ में दौरों की शक्ल में उठती है। खांसी बिल्कुल खुश्क होती है। ये बीमारी हर उम्र तक के फ़र्द को हो सकती है, लेकिन 90% 5 साल से कम उम्र बच्चों को होती है। काली खांसी के बाद नमूनिया यकीनन हो सकता है। इसकी अलामात के पेश नज़र इसको 3 हिस्सों में तकसीम किया गया है। पहले मरहले में 1 से 2 हफ्ते के दौरान दर्जा झेल अलामात मरीज़ में हो सकती हैं। हल्का बुखार, छींकें आना, बेचैनी, आँखों से पानी आना, नाक से पानी बहना, मामूली खांसी। दूसरे मरहले में 2 से 4 हफ्ते के दौरान मरीज़ में दर्जा झेल अलामात होंगी कि खांसी शदीद हो जाएगी, खांसते वक्त आंखें बाहर निकल आती हैं, छाती में शदीद दर्द होता है, कह आती है। जबकि तीसरे मरहले में मरीज़ वापस सेहत की तरफ लौटना शुरू हो जाता है। 1 से 2 हफ्तों के दौरान बीमारी का जोर मुकम्मल तौर पर टूट जाता है। अलामात में खुद ब खुद ही कमी आने लगती हैं। इसका इलाज नहायत ही आसान और सिंपल है। MBBS डॉक्टर साहब के हुक्म या फिजिशियन साहब के हुक्म और मेडिकल प्रिस्क्रिप्शन के मुताबिक तमाम तर इक़दामात किए जाते हैं। सिर्फ MBBS डॉक्टर साहब के हुक्म या फिजिशियन के हुक्म पर मेडिकल प्रिस्क्रिप्शन के मुताबिक तमाम तिब्बी इक़दामात किए जाएँ। सिरप अमॉक्सल 1 चम्मच सुबह शाम, सिरप रिथ्रोमाइसिन 1 चम्मच सुबह शाम, सिरप अगमेंटन 1 चम्मच सुबह शाम इस्तेमाल करवाया जाएगा। इनमें से कोई एक एंटीबायोटिक का इस्तेमाल करवाया जाएगा, लेकिन डॉक्टर्स की तरफ से सबसे ज़्यादा बेहतरीन रिथ्रोमाइसिन सबसे ज़्यादा मौसर है। खुश्क खांसी से आराम के लिए टॉसिविल कफ सिरप दिया जाता है, टक्सिलेक्स कफ सिरप, कोडीन कफ सिरप और बेनाटस कफ सिरप इस्तेमाल करवाया जाता है। बुखार को कम और दर्द को कम करने के लिए पैरास्टामोल टैबलेट, पैनाडोल टैबलेट, पोनस्टान टैबलेट। अगर बुखार ज़्यादा हो 2 सुबह 2 दोपहर और 2 शाम टैबलेट दी जाएंगी। पोनस्टान 1 टैबलेट सुबह दोपहर शाम इस्तेमाल करवाई जाएगी। इसकी काली खांसी की पेचीदगियाँ क्या होती हैं कि खांसी ज़ोर से करने से मरीज़ की जो आँखें हैं वो बाहर निकल आती हैं, फेफड़ों में खून जमा हो जाता है जिससे आँखें सुर्ख हो जाती हैं, जो बाद में आहिस्ता आहिस्ता बिल्कुल ठीक हो जाती हैं। ज़्यादा देर तक ज़ोरदार खांसने से हर्निया की तकलीफ़ हो सकती है। तो इसी के साथ अपने मेज़बान को इजाज़त दीजिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलिएगा।